Hello students, welcome back. This is Dr. Sagar Gore and what we are discussing here is the biology from 11th standard. Students, we have started in previous lectures and videos, we have discussed or studied the part from the digestion and absorption lesson or chapter. Okay students, so what we are studying is digestion and absorption. This is the name of our chapter, that is the 16th chapter from NCERT 11th standard. Before this, we have studied what organs they come under, that are listed under the elementary canal. So elementary canal, that is the canal and the system required for the digestion of food. Again, we have studied that digestion takes place in two ways. One of them is mechanical, another one is chemical. So when there is a digestion in the system, it starts with digestion or the elementary canal digestive system. It starts with the mouth and it ends with the anus posterior. Okay. So today we are going to discuss from stomach. Okay students. This stomach is the part that comes after. So let's see what we have studied before is that this is a human being. Human being and this elementary canal starts with mouth. Okay. So this is a human being and elementary canal starts with this mouth. And what we have seen before that the part that is common for air and food is pharynx. This is pharynx. This is mouth. Okay. This is oral cavity. Then next, when it bifurcates here, there are two pipes. One of them is windpipe, another one is food pipe. So the opening of the anteriorly what is present is basically the trachea and posteriorly it is the esophagus. So opening of esophagus is known as gullet. And opening of trachea, it is known as glottis. And the covering that covers or prevents the entry of food into the glottis is known as epiglottis. So we have studied that. We have studied up to the esophagus, but the part that comes after esophagus and that is the part that is stomach. Okay students, so this is stomach and this stomach then next forms something that is called as, this is a stomach. Very important organ of digestive system. Okay, see. So what points we are collecting here regarding the stomach is it is a muscular bag. Shape of the bag is J shape. This is very important. Always ask, frequently ask questions from the shape of the stomach. It is a J shape stomach. Okay. So, this J shape stomach, it has capacity. So, capacity of the stomach is 30 ml in newborn. When the baby is born, in that newborn, it is 30 ml. And 1 to 1.5 liter in adults. So this is again very important. See the capacity, always ask question from here. In newborn, the capacity of the stomach is 30 ml. And in adults, it is 1 to 1.5 liter. Okay, then next. This stomach, it is divided into, or we can say, esophagus. Provides opening for esophagus. See, this esophagus, it is coming from here and entering into the stomach at a point. So here is a sphincter. One sphincter is here which prevents the regurgitation. Suppose here is a food, some food is here, it is retaining here, and when there is, it has two ways to go. It can go forward or it can go downward.
So to prevent the backflow of the food into the esophagus again, it is guarded by, so before this, we will see the parts of the stomach. Okay, so this part and this part. See, this is called as, first one is a cardiac part. Cardiac, it means related to heart. Because heart is nearby this part, that's why it is known as cardiac. Cardiac part. Second one is this fundic part. Fundic part. And third one is pyloric part. Okay. So cardiac part, fundic part and pyloric part. Okay, student? See. Now, there are some sphincters present which, what is the role of these sphincters? Role of these sphincters is to avoid regurgitation. Okay. To avoid regurgitation, there are two sphincters. At this cardiac part, there is a cardiac sphincter. See, this is again a cardiac sphincter. And here also, second one is a pyloric sphincter. See, if food is coming from this esophagus, in this way it is coming down. When it enters into the stomach, it resides there for 3 to 4 hours. So we can write down here that food stay karta hai wahan pe, isliye food stays for 4 to 5 hours in stomach. This is again very important question, that how much time food stays in a stomach. So 3 to 4 hours. When it comes here, it is mixed here with the enzymes produced by the liver. So to avoid the regurgitation from stomach into esophagus, there is a sphincter known as cardiac sphincter, because it is present at the cardiac part. Then again, next one sphincter is present at pyloric part. See, so it is a sphincter of the sphincter cardia. And second one is present here, it is a pyloric sphincter. Pyloric sphincter. Okay, students, so we have to keep in mind, what is the role of the sphincters? To avoid the regurgitation and backflow of the food. See, when food will be processed and it will be sent ahead or further, then it will come into next part, before the stomach, next into the stomach, then again the sphincter, pyloric sphincters, avoids the regurgitation and backflow of the food from this part, and this is basically what the first part of the small intestine, that is duodenum. Okay, so these are the stomach parts, three parts, and these are the two sphincters that is present in the stomach. So stomach is also known as gaster. It is also known as the gaster. That's why gastric is always, what is gastric? So related to stomach. Whenever there is a word gastric, it is related to stomach. Okay. Now this stomach has some enzymes. So later on we will see what enzymes are there, what are produced. Okay. So after this, or before this, we can see here, second one is a small intestine. Small intestine. Why small? If we see, the length of this small intestine is about 6 meter. 6 meter length. And comparatively, if we see, the length of large intestine, the length of the intestine is near about 1.5 meter. Okay, students, though there is 6 meter length, the intestine is said to be small. Why? This is again a very good question. Because this is said to be small because the diameter is small. It is said to be small because diameter is small. And in case of large intestine, diameter is large. That's why it is known as a large intestine. Diameter is large. Okay?
So small intestine, it is a further part that forms, basically it has three parts. Small intestine has three parts. These three parts are duodenum, jejunum and ileum. Okay, duodenum, jejunum and ileum. So we will see duodenum, it is a C shape. Duodenum is C shape. So I will write, these are three parts and separately we will write it down. See, if we see about the duodenum, this duodenum is C shape. See, after this stomach, it is the starting point of the duodenum. So duodenum, it is C shape. C-shaped duodenum, and it has opening for opening of hepatopancreatic duct. Very, very important. Hepatopancreatic duct. So it can be asked that where the secretions of liver and pancreas is put. It is secreted where? So these are drained into the hepatopancreatic duct in the second part of duodenum. Suppose this is first, this is second part of duodenum. So here are, see, here is the liver. So we will write down it later on. We are going to study the glands of the digestion. But here is the, like this. This is nothing but pancreas. And from here it comes the glands or ducts from the liver and gallbladder. So there is an opening for hepatopancreatic duct. Okay. Then, this duodenum next forms jejunum. So, we will write about jejunum. This jejunum has, it is somewhat coiled structure. Jejunum is coiled structure. Jejunum is coiled. So, we will draw here the, see, this is again a coiled part of jejunum. And very coiled structure is of ileum. So last one part, third one is ileum, and this ileum is highly coiled. This is the most frequently asked question. Highly coiled structure is the elementary canal is. So it is the ileum. Ileum is the highly coiled part of the elementary canal. Okay. Next is large intestine. Large intestine, it is 1.5 meter. Though it is said to be large, it is due to the diameter of that intestine. Okay. So this large intestine, it forms, again, it is divided into three parts. Three parts. The first part is cecum, second part is colon, and third part is rectum. Okay, students, see. जो हमारे अंदर दिख रहा है तो माउथ से लेके आगे जाके, तो हमने अभी देखा स्टमक, तो स्टमक यहाँ पे रहेगा. अगर यहाँ पे अगर आपको देखना है तो ये स्टमक के बारे में हम लिख सकते हैं कि इट इज ऑन राइज ऑन लेफ्ट साइड. एल टी इज लेफ्ट साइड. ओके, आई विल राइट इट प्रॉपरली. इट इज ऑन लेफ्ट साइड इन एब्डोमिनल कैविटी, और वी कैन से इन अ अपर abdominal cavity. Okay, then the large intestine is divided into three parts: cecum, colon, and rectum. Okay, now see, this cecum, it is a blind sac. What is this cecum? This cecum is a blind sac. This cecum is a blind sac, and it is a site for, very important, sign for some symbiotic organism that are helpful for human digestion or human physiology. So it is again a question that what is the site of symbiotic organism? It is the cecum. It is a blind sac, and there is a finger-like projection that is nothing but vermiform appendix. You
You know where this vermiform appendix, it is found in a human body, that is vestigial organ. What is this vermiform appendix? It is a vestigial organ. It has no role in human physiology. So it is a vestigial organ. What is colon? Colon is again a second part. It has three parts. Three parts of the colon are, very first is, basically there are four parts, but in NCERT they have given the three parts. That's why I am writing here three parts. So three parts of the colon are ascending colon, then second one is transverse colon, and last one is descending colon. So these are three parts of the colon: ascending colon, transverse colon and descending colon. And last one is the rectum. Rectum is the site for food stays here for some time. Kuch time ke liye rukega, or site for fecal matter, or we can say feces are stored here. फिकल मैटर यहाँ पे स्टोर होगा, उसे कहते हैं रेक्टम. इसकी लेंथ होती है 12.5 सेंटीमीटर. ओके, सो ये है स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में. और यहां से जब रेक्टम से वो आगे निकलेगा तो वहां से उसके बाद हो जाएगा एनस में. ओके, और फिर एक्सक्रीट हो जाएगा. तो चलिए फास्ट रैपिड रिवाइज कर लेते हैं. स्टमक जो है इसे गैस्टर भी कहा जाता है, इसे गैस्ट्रिक का मतलब हमेशा होता है स्टमक. तो ये मस्कुलर डायरी है, जे शेप है, कैपेसिटी 30 ml से लेके 1 to 1.5 लीटर इतनी है. ओपनिंग जो है इसोफेगस के लिए ओपनिंग होता है. जो पार्ट्स है इसमें कार्डियक है, फंडिक है और पाइलोरिक है. स्प्रिंटर्स, दो टाइप के स्प्रिंटर्स होते हैं. एक होता है कार्डियक स्प्रिंटर जो स्टमक में से इसोफेगस में रिगर्गिटेशन या फिर बैकफ्लो ऑफ फूड नहीं होने देगा. फूड स्टेज फॉर 4 to 5 आवर्स इन द स्टमक. और जो पाइलोरिक स्प्रिंटर है वो यहाँ पे रहेगा एंड में. तो ये ड्यूओडेनम से ड्यूओडेनम में जाने वाला जो फूड है उस पर रिगर्गिट या बैकफ्लो उसका नहीं होने देगा. सो इट रिसाइड्स ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द बॉडी. स्मॉल इंटेस्टाइन ये 6 मीटर है, क्योंकि इसका डायमीटर छोटा होने के कारण इसे स्मॉल कहा जाता है. थ्री पार्ट है इसके, ड्यूओडेनम, जेजुनम और इलियम. ड्यूओडेनम सी शेप है, ओपनिंग फॉर हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट. ये जेजुनम कॉइल्ड होता है, लेकिन इलियम जो है हाईली कॉइल्ड है. यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है. लार्ज इंटेस्टाइन 1.5 मीटर है, इसका डायमीटर बहुत बड़ा होने के कारण इसे लार्ज कहा जाता है. इसके भी तीन पार्ट है, सीकम, कोलन और रेक्टम. सीकम ये ब्लाइंड सैक है, ये सिम्बायोटिक ऑर्गेनिज्म की ये साइट है. फिंगर लाइक प्रोजेक्शन यहाँ पे होता है, उसे कहा जाता है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, वेस्टिजियल ऑर्गन. कोलन थ्री पार्ट का है, असेंडिंग, ट्रांसवर्स और डिसेंडिंग कोलन. रेक्टम में फूड स्टोर होता है, फिकल मैटर स्टोर होता है और इसके लेंथ होती है 12.5 सेंटीमीटर. स्टूडेंट्स, ये तो सब था एनाटोमिकल पार्ट. अभी जो इम्पोर्टेंट है तो इसका हिस्टोलॉजी की दृष्टि से ये बहुत इम्पोर्टेंट है. अभी हम देखेंगे इसकी हिस्टोलॉजी कि जो पूरा एलिमेंट्री कैनल बना है उसके कितने लेयर्स होते हैं या फिर उसमें क्या क्या देखने को मिलता है. तो उसके लेयर्स हम सबसे पहले देखेंगे. ओके स्टूडेंट, तो चलिए लेट्स सी द स्मॉल इंटेस्टाइन एंड द वॉल्स ऑफ इंटेस्टाइन. वॉल्स ऑफ इंटेस्टाइन कौन से वॉल्स इंटेस्टाइन में मिलते हैं. देखिए इसकी एक आसान ट्रिक है, वो आपको याद करनी है. वो है SM. ओके, SM. क्या है SM? SMS तो आपको मालूम है, उसके बाद M फिर और आगे लगा देना है. ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, S का मतलब क्या होता है. S का मतलब होता है सबसे पहले स्पेरोसा. फिर M का मतलब होता है मस्कुलारिस. एस का मतलब अगेन होता है सब म्यूकोजा. और लास्ट वन है एम का मीनिंग होता है म्यूकोजा अगेन. ओके, सो दीज आर द फोर वॉल्स ऑफ द इंटेस्टाइन. ओके, तो देखिए अभी ऐसे याद रखेंगे इसको. देखिए इसका मैं डायग्राम बना रहा हूं. ये है वॉल, समझिए ये जो वॉल है ये टिपिकली सर्कुलर है.
ओके तो इसमें हमें टोटल कितने लेयर्स दिखाने हैं, तो वॉल्स है टोटल फोर, ओके फोर वॉल्स का ये इंटेस्टिनल जो पूरा कैनल है बनता है। देखिए ये बाहर का जो है ये है सेरोसा, ये सेकेंड वन जो है इसे हम कहेंगे मस्कुलारिस, मस्कुलारिस इसके बस के बाद बनेगा सब म्यूकोजल, तो ये इस तरह है, ये है सब म्यूकोजल, तो मैं यहां पे इसे ही लिख देता हूं इसको, ठीक है अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, इसके कारण हमें स्पेस मिलेगा। तो ये सेरोसा है फर्स्ट वन, सेरोसा सेकेंड वन है म्यूकोर सॉरी मस्कुलारिस, थर्ड वन है सब मस्कुलारिस, और उसके बाद जो आता है लास्ट वो कुछ इस तरह है। ये जो है इसको हम कहेंगे म्यूकोस, ठीक है। तो इस प्रकार ये टोटल वॉल्स होते हैं, बेसिकली ये जो ल्यूमेन है ये काफी बड़ा होगा, लेकिन हमें यहां तक इतना ही याद रखना है, ठीक है। सुनो देखिए अभी हम लिखते हैं पहले लेयर के बारे में, तो पहली बार टोटल जो इंटेस्टिनल वॉल है उसमें लेयर्स कितने हैं, कितने वॉल्स है, चार वॉल्स है, कैसे याद रखेंगे SMS और लास्ट में एम ऐड करना है। देखिए सेरोसा मस्कुलारिस सब म्यूकोसल और म्यूकोसल, तो जो पहला पार्ट होता है उसे हम कहेंगे देखेंगे अभी हम सेरोसा। देखिए सेरोसा जो होती है ये मेसोथेलियम की बनी हुई है, सो इट इज मेड अप ऑफ मेसोथेलियम, ये मेसोथेलियम की बनी होगी और इसमें कुछ कनेक्टिव टिश्यू भी होंगे, और कुछ क्या होंगे कनेक्टिव टिश्यू भी होंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसमें मेसोथेलियम वॉल होगी, सेरस में होती है मेसोथेलियम वॉल। उसके बाद सेकंड है मस्कुलारिस, मस्कुलारिस ये जो मस्कुलारिस लेयर है ये बेसिकली मेड अप ऑफ स्मूथ मसल्स, तो ये स्मूथ मसल्स की बनी हुई होती है, स्मूथ मसल्स की बनी हुई होती है, ठीक है। और एक जरूरी पॉइंट इसमें ये है कि इसमें दो टाइप के मसल्स मिलते हैं, देखिए ये सबसे पहला है मेसोथेलियम, तो ये इस तरह बनेगा, ठीक है। अभी जो मस्कुलारिस है इसमें इनर वॉल और आउटर वॉल ऐसे पार्ट मिलते हैं, इनर वॉल और आउटर वॉल, देखिए इनर वॉल जो है इनर वॉल में सर्कुलर मसल्स होते हैं या सर्कुलर फाइबर्स होते हैं, और आउटर वॉल जो होती है इसमें लॉन्जिट्यूडिनल फाइबर्स होते हैं या फिर ये लॉन्जिट्यूडिनल होती है। कैसे याद रखेंगे, देखिए अगर हम इनर कहते हैं तो इनर में आई है और आउटर में ओ है, ऐसे आगे जाएंगे तो सर्कुलर में आई है सेकेंड लेटर और इसमें भी लॉन्जिट्यूडिनल में ओ है, वेरी सिंपल। लेकिन कहीं कहीं पे एट सम प्लेसेस इट इज ऑब्लिक, ये ऑब्लिक भी मिल सकती है, ठीक है। तो ये जरूरी है कि मस्कुलारिस लेयर जो है ये ऑब्लिक भी मिल सकती है। थर्ड वन है सब म्यूकोसल, SM दैट इज सब म्यूकोसल। ये जो सब म्यूकोसल लेयर है इंटेस्टाइन की ये बनी होती है लूज कनेक्टिव टिश्यू की, इसे हम लिखेंगे मेड अप ऑफ लूज कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है लूज कनेक्टिव टिश्यू। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है ये जो सब म्यूकोसल लेयर है इसमें कुछ ब्लड कैपिलरीज, नर्व्स और कुछ लिम्फ वेसल्स फाउंड हियर, यहां पे मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि ब्लड कैपिलरीज नर्व या लिम्फ वेसल्स ये कहां पे मिलते हैं, तो ये सब म्यूकोसल लेयर में मिलते हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम अपार्ट फ्रॉम सब म्यूकोसा। तो कुछ जो सब म्यूकोसल ग्लैंड्स है इनमें ये सब म्यूकोसा में ग्लैंड्स मिलते हैं, ग्लैंड्स इन स्टमक, ओके अगर हम स्टमक की बात कर सॉरी ड्यूओडेनम में अगर हम ड्यूओडेनम की बात करते हैं तो ड्यूओडेनम में ये
ग्लैंड्स कहाँ मिलती है, सब म्यूकोसा में ये एक्सेप्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बाकी सभी जो ग्लैंड्स है वो म्यूकोसा में मिलती है। लेकिन अगर हम ड्यूओडेनम की बात करते हैं तो सभी ग्लैंड्स कहाँ पे मिलती है, तो सब म्यूकोसा में मिलती है। अभी हम बात करेंगे फोर्थ जो लेयर है, वॉल है, वो है म्यूकस लेयर, ठीक है, म्यूकोसा, ये जो, या फिर इसे ही कहेंगे म्यूकोसल लेयर, SMS, SMS आपको मालूम है, SMS और M, अगेन कहना M का मतलब होता है म्यूकोसल लेयर। ओके, ये जो म्यूकोसल लेयर है इट इज इनर मोस्ट लेयर, सबसे पहले तो ये कैसी है, ये इनर मोस्ट लेयर है, सबसे अंदर रहेगी, सबसे अंदर मिलेगी ये वाली म्यूकोसल लेयर। ये म्यूकोसल लेयर में ग्लैंड्स आर फॉर्म, म्यूकोसल लेयर में अलग अलग ग्लैंड्स मिलती है। अगर हम स्टमक की बात करते हैं तो स्टमक में हमें म्यूकोसा में कुछ गॉबलेट सेल्स मिलते हैं, या फिर हम कहेंगे कि कुछ फोल्डिंग्स मिलते हैं, इन स्टमक फोल्डिंग्स मिलेंगे इसमें, जैसे कि मैंने यहां फोल्ड किया है, तो ये फोल्ड्स को क्या कहेंगे, इस स्टमक में जो फोल्डिंग्स मिलते हैं ये कैसे होते हैं, इरेगुलर, तो ये इरेगुलर फोल्डिंग मिल रहे इसे ही कहा जाता है रूगी। क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट, रूगी है। रूगी कहां पे मिल रहा है, इरेगुलर फोल्डिंग से कहां पे मिल रहे, स्टमक में। अगर हम इन्हीं म्यूकोसा को अगर हम इंटेस्टाइन में देखते हैं तो इंटेस्टाइन में भी इसके कुछ फोल्डिंग्स मिलेंगे जिसे कहा जाता है विलाय। अगर बात करेंगे स्टमक की तो रूगी मिलेंगे, इंटेस्टाइन की बात करेंगे तो विलाय मिलेंगे। देखिए ये समझो विलाय है, समझो ऐसे कुछ प्रोजेक्शन है, तो ये प्रोजेक्शन को हम कहेंगे विलाय। इन विलाय पे माइक्रोविलाय, विलाय कंटेंस, विलाय पे क्या होते हैं, बहुत ही अलग अलग फोल्डिंग होते हैं जिन्हें कहा जाता है न्यूमरस फोल्डिंग्स। न्यूमरस मतलब बहुत सारे हैं संख्या से, न्यूमरस फोल्डिंग्स इन्हें कहा जाता है माइक्रोविलाय, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, माइक्रोविलाय। देखिए इसके ऊपर और ऐसे छोटे छोटे, या फिर ऐसे कह सकते हैं क्या है, माइक्रोविलाय है। ये मैं माइक्रोविलाय क्या कर रहे हैं, जब भी कभी ऐसे छोटे छोटे अपेंडिजेस अटैच होते हैं तो इसका मतलब होता है कि वो क्या कर रहे हैं, तो ये बढ़ा रहे हैं सरफेस एरिया। सो दीज इंक्रीजेस सरफेस एरिया, ठीक है, ये एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत जरूरी होते हैं, इसलिए ये माइक्रोविलाय जो है सरफेस एरिया बढ़ा देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस भी देते हैं, तो ये क्या कर रहे हैं, इनका अपीयरेंस कैसा है, ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस, ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस। अभी इनमें एक और स्ट्रक्चर मिलता है जो होता है लैक्टियल, लैक्टियल। तो ये लैक्टियल क्या है, बेसिकली आपको मालूम होना चाहिए कि लैक्टियल जो इंटेस्टाइन में मिलता है या म्यूकोसा में मिलता है, तो लैक्टियल ये ब्लड वेसल्स प्लस लिम्फ वेसल्स का नेटवर्क होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये नेटवर्क है किसका, लैक्टियल ये ब्लड वेसल्स या लिम्फ नोड्स का, लिम्फ वेसल्स का क्या होता है, नेटवर्क होता है, उसे कहा जाता है लैक्टियल्स। ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट रिगार्डिंग म्यूकोसा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए तो ये चार लेयर थे, हमने देखा कि सेरोसा, पहली बात तो ये है कि वॉल्स ऑफ इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन्स में चार वॉल्स कौन से मिलते हैं, तो SMS और M, ऐसा है, तो सेरोसा, मस्कुलरिस, सब म्यूकोसा या म्यूकोसा, ऐसे चार लेयर्स थे। सबसे बाहर का है आउटर मोस्ट, ये सेरोसा कैसा है, ये आउटर मोस्ट है। ओके, आउटर मोस्ट होने के कारण ये बना है मेसोथीलियम का और कनेक्टिव टिश्यू का, तो ये क्या कैसा रहेगा, रिजिड रहेगा बहुत ज्यादा। अंदर का उसकी बना है मस्कुलरिस का, तो इसमें इनर वॉल जो है सर्कुलर है, आउटर वॉल लॉन्जिट्यूडिनल है, और कुछ प्लेसेस पे, कुछ जगह पे ये मस्कुलरिस ऑब्लिक भी मिलती है। सब म्यूकोसल जो है ये लूज कनेक्टिव टिश्यू का बना है, इसमें ब्लड कैपिलरीज, नर्व और लिम्फ वेसल्स मिलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ड्यूओडेनम की ग्लैंड्स किसमें होती है, तो ये सब म्यूकोसा में होती है। म्यूकोसा की बात करेंगे तो इनर मोस्ट है, बहुत ज्यादा फोल्डिंग्स इसमें पाए जाते हैं, तो ग्लैंड्स भी इसमें मिलती है। स्टमक में रुगी मिलती है जो बहुत ही फोल्डिंग है, इरेगुलर है, और इंटेस्टाइन में ये विलाय शो करते हैं या फॉर्म करते हैं।
ठीक है, विलायत में बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होंगे जो बॉर्डर जैसे अपियरेंस देते हैं, जिसे हम कहते हैं माइक्रोविलाय। ओके स्टूडेंट, ये सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं और कैपिलरीज और लिम्फ वेसल्स का जो नेटवर्क होता है उसे हम कहते हैं लैक्टियल्स। ओके चलो, अभी नेक्स्ट हम बात करते हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड्स की जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। डाइजेशन में हमने देखा कि मैकेनिकल डाइजेशन हो जाएगा, लेकिन अलग अलग जगह पे अलग अलग ग्लैंड से जो बहुत सारे सिक्रीशंस देते हैं और उस सिक्रीशंस के कारण डाइजेशन में हेल्प होता है, क्योंकि बॉडी में ओवरऑल जो मेटाबॉलिज्म होता है वो एंजाइम्स के थ्रू ही होता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट जो है हम शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम देखने वाले हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, देखिए स्टूडेंट ग्लैंड्स कहा है तो बेसिकली आपको मालूम होगा कि ग्लैंड्स दो टाइप की होती है, एक होती है एक्सोक्राइन और दूसरी होती है एंडोक्राइन। एक्सोक्राइन जो है वो अलग अलग जूसेस एंजाइम सीक्रेट करेगी, मतलब वो डायरेक्टली ब्लड में अपना सीक्रेशन स्टोर नहीं करेगी, और जो ब्लड में सीक्रेशन स्टोर करेगी मतलब जिस ग्लैंड का सीक्रेशन ब्लड में डायरेक्टली जाएगा उसे हम कहेंगे एंडोक्राइन ग्लैंड्स। हम यहां पे देखेंगे कि डाइजेस्टिव ग्लैंड्स कौन सी होती है। देखिए डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में अगर हम इसको इन्यूमरेट करेंगे तो नंबर वन पे आएगा, सबसे पहले ऊपर देखेंगे तो सलाइवरी ग्लैंड आती है जो हमें माउथ और ओरल कैविटी में मिलेंगी, तो सलाइवरी ग्लैंड्स है। सेकेंड जो है तो नीचे जाएंगे तो इसोफेगस में कोई ग्लैंड नहीं है, उसके बाद हम देखेंगे कि बेसिकली स्टमक में कोई ग्लैंड नहीं है इसलिए, लेकिन उसमें भी सिक्रीशन होते हैं तो वो हम जब केमिकल डाइजेशन पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे। सलाइवरी ग्लैंड है, उसके बाद होता है लीवर, इसलिए उसको लीवर है सेकेंड वन। लीवर के साथ ही गॉल ब्लैडर भी है, लेकिन गॉल ब्लैडर कोई सिक्रीशन तैयार नहीं करता है, वो सिर्फ स्टोर या कॉन्सेंट्रेट करता है। और थर्ड वन है पैनक्रियास, तो इनके बारे में अभी हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं सलाइवरी ग्लैंड से, लेकिन हमने सलाइवरी ग्लैंड्स को हमने ऑलरेडी पढ़ लिया जब हम बकल कैविटी की बात कर रहे हैं। तो सलाइवरी ग्लैंड्स मैं ओरली कह देता हूँ कि सलाइवरी ग्लैंड्स थ्री पेयर्स होते हैं। थ्री पेयर्स कौन से होते हैं? एक होते हैं पैरोटिड जो चीक के पास होता है, मतलब एंटीरियर टू चीक या ईयर लोबिल के नीचे होता है यहाँ पर, ठीक है मम्स, तो होता है पैरोटिड। दूसरा होता है सब मैंडिबुला जो मैंडिबल के नीचे रहेगा या मैक्सिला के नीचे रहेगा, और थर्ड था सब लिंगुअल, तो वो लिंगुअल मतलब टंग के नीचे रहेगा, ये हमने देखा था। तो ये जो तीन पेयर्स है ग्लैंड के टोटल नंबर ऑफ ग्लैंड्स है सिक्स। इसमें स्टूडेंट पैरोटिड ग्लैंड सबसे बड़ी है और उसका सिक्रेशन हमने देखा था कि उसका सिक्रेशन है सेरस और उसकी ग्लैंड है स्टेंसन का। सेकेंड वन है सब मैंडिबुलर जिसका मिक्स सिक्रेशन होता है और इसकी डक्ट होती है, मिक्स है तो इसकी डक्ट हमने कही थी डक्ट वॉर्टन्स का। और थर्ड वन है सबलिंगुअल, सबलिंगुअल जो है बहुत छोटी है, ठीक है तो इसका हमने देखा था डक्ट ऑफ रैनवियस, ओके या बीवीनस भी कहा जाता है। तो ये तीन प्रकार के डक्ट हमने ऑलरेडी देखी। और सलाइवा में क्या होता है, बेसिकली सलाइवा में होता है इलेक्ट्रोलाइट जैसे कि सोडियम रहेगा, फिर पोटेशियम रहेगा, क्लोराइड्स रहेंगे, कुछ कार्बोनिक आयंस रहेंगे, इस तरह सलाइवा में कुछ प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं, तो वो हम अलग बाद में जब डाइजेस्टिव केमिकल डाइजेशन पढ़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो सलाइवरी ग्लैंड्स के बारे में हमने बहुत सारा, लेकिन इसमें एक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम रहता है लाइसोजाइम या एंटीबैक्टीरियल एजेंट रहता है लाइसोजाइम, ये हमें मालूम होना चाहिए, ठीक है। अभी बात करते हैं हम लीवर और ग्लॉट गॉल ब्लैडर की। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं तो लीवर की बात करेंगे। लीवर स्टूडेंट यहाँ पे मैं डायग्राम निकल रहा हूँ जो आपको लीवर समझने में काम आएगी। देखिए समझो ये स्टमक यहाँ से इसोफेगस आ रहा है और इसोफेगस ने आगे जाके क्या फॉर्म किया स्टूडेंट, तो ये है स्टमक, मालूम है आपको स्टमक है। स्टमक अगला पार्ट जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन का स्टार्ट होता है और ये इंटेस्टिनल पार्ट में जो सी शेप का रहेगा वो रहेगा इंटेस्टाइन का पहला पार्ट यानी डिओडिनम। ओके स्टूडेंट, तो ये डिओडिनम का पार्ट। अभी देखिए ये लीवर कहाँ पे है, ये लीवर कुछ इस तरह होता है, अगर हम देखेंगे तो लीवर कुछ इस तरह है, सॉरी ठीक है, ये लीवर है जो करीबन कितना है, तो साइमल्टेनियसली हम यहां पे इसके बारे में लिखते जाते हैं, अबाउट लीवर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। लीवर जो है इसके मैंने दो लोब्स बता दिए हैं, दो लोब है इसमें और यहां से कुछ ऐसे सिक्रीशन आएंगे और फिर
यहां पे अटैच होता है एक, इसे हम कहेंगे एक ऐसे सैक है, जिस सैक को हम कहते हैं गॉल ब्लैडर। देखिए मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूं तो जिसके कारण आपको समझ में आ जाए कि ये गॉल ब्लैडर है। गॉल ब्लैडर का भी एक सिक्रेशन रहेगा, यहां से ये डक्ट दोनों डक्ट आती है और दोनों डक्ट के साथ फिर यहां पे एक और डक्ट ऐड हो जाती है। बेसिकली इसको इस तरह लेना चाहिए, ठीक है, समझो इस तरफ है और यहाँ पे ऐसा एक ग्लैंड है जिसको हम कहते हैं पैनक्रियास। इस पैनक्रियास में भी अलग अलग इसके सिक्रेशंस रहेंगे। ये ग्लैंड जो है फिर यहाँ पे ऐड हो जाएगी और इस तरह ये ओपन हो जाते हैं। तो ये स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये क्या है। देखिए इसको हम स्टमक है, इसको हम लिख देते हैं, ठीक है, स्टमक है। इसके बाद ये लीवर है, ये जो है ये गॉल ब्लैडर है। देखिए यहां पे ये जो है ड्यूओडेनम है, ड्यूओडेनम है, और ये जो दिख रहा है ये है पैनक्रियास। वेरी गुड, पैनक्रियास। ओके स्टूडेंट, चलिए लीवर के बारे में देखते हैं। लीवर बेसिकली बॉडी का लार्जेस्ट ग्लैंड है, इसलिए सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि ये लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ बॉडी है, लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ बॉडी है। और साथ ही साथ ये कैसा है, एक्सोक्राइन एंड प्लस एंडोक्राइन ग्लैंड है। एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन का मतलब मैंने पहले ही बता दिया कि एक्सोक्राइन मतलब बाहर सिक्रीशन देने वाला और एंडोक्राइन मतलब अंदर सिक्रीशन देने वाला एक ग्लैंड होता है। तो ये हाइब्रिड ग्लैंड है, इसे ऐसे भी कह सकते हैं, इट इज अ हाइब्रिड ग्लैंड। हाइब्रिड है क्योंकि इसमें एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ऐसे दोनों तरह के एक्सक्रीशंस प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है। अभी ये जो एक्सोक्राइन एंडोक्राइन ग्लैंड है, तो ये लार्जेस्ट ग्लैंड होने के कारण इसका वेट कितना है वो जरूरी है कि नियर अबाउट 1300 से 1500 ग्राम तक, मतलब 1.5 kg तक इसका वेट होता है। ओके स्टूडेंट्स, ये जो लीवर है इसके दो लोब्स होते हैं। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, दो लोब कौन से हैं। पहला लोब होता है काउडेट लोब, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, काउडेट लोब, और दूसरा है क्वाड्रेट लोब, दूसरा होता है क्वाड्रेट लोब। तो देखिए काउडेट लोब कहां पे रहेगा, काउडेट लोब रहेगा पोस्टेरियर सरफेस पे, पोस्टेरियर सरफेस, और जो क्वाड्रेट लोब है वो रहेगा इंफेरियर सरफेस पे। इसको कैसे याद करेंगे, बहुत सिंपल है। देखिए काउडेट जो है पोस्टेरियर लोब पे, तो पोस्टेरियर लोब पे कौन है, काउडेट लोब, और इंफीरियर लोब पे क्या है, इंफीरियर लोब पे क्वाड्रेट लोब। तो PCIQ लिखा है, PCIQ मतलब प्रियंका चोपड़ा का IQ, ऐसे याद रखेंगे। तो प्रियंका चोपड़ा मतलब पोस्टेरियर लोब पे क्या है, पोस्टेरियर सरफेस पे क्या है, काउडेट लोब, और इंफीरियर सरफेस पे क्या है, सॉरी काउडेट और क्वाड्रेट लोब, ठीक है। तो इंफीरियर पे क्वाड्रेट लोब है, इस तरह के दो लोब्स होते हैं, ठीक है। ये जो स्टमक, ये जो लीवर है, ये लीवर क्या करेगा बेसिकली, इट इसका यूनिट लिखते हैं, तो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट इसका होता है हिपैटिक लोब्यूल। हिपैटिक लोब्यूल बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, हिपैटिक लोब्यूल, लीवर का ये स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होता है। इस हिपैटिक लोब्यूल को कवरिंग इज शीथ, कनेक्टिव टिश्यू की शीथ रहेगी, तो इस शीथ को कहते हैं ग्लीसन्स कैप्सूल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सो ग्लीसन्स कैप्सूल इज फाउंड इन लीवर, और हिपैटिक लोब्यूल इसका स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट होता है। तो इसमें पाए जाते हैं हिपैटिक सेल्स, तो ये हिपैटिक सेल्स इन फॉर्म ऑफ कॉर्ड्स। तो बेसिकली क्या रहेंगे हिपैटिक सेल्स कॉर्ड्स फॉर्म करेंगे, इन कॉर्ड्स से बनेगा हिपैटिक लोब्यूल और फाइनली बनेगा लीवर। तो इसका सिक्रीशन क्या रहता है स्टूडेंट, सो सिक्रीशन ये हिपैटिक सेल्स क्या सिक्रीट करेंगे, ये सिक्रीट करेंगे बाइल, क्लियर। सो दिस इज अबाउट लीवर, तो ये बाइल सिक्रीट करेंगे, और इसकी जो डक्ट होती है ये इंपॉर्टेंट है, इसकी डक्ट को कहेंगे
हिपैटिक डक्ट, क्या कहेंगे हिपैटिक डक्ट। जैसे हमने कहा था कि स्टमक को क्या कहते हैं गैस्ट्रिक, मतलब गैस्ट्रिक मतलब रिलेटेड टू स्टमक, वैसे हिपैटिक का मतलब रहेगा हमेशा रिलेटेड टू लिवर। अभी हिपैटाइटिस कहेंगे तो इट इज अगेन इन्फ्लामेशन ऑफ लिवर। तो देखिए ये जो आ रही है ये है हिपैटिक डक्ट, क्योंकि लीवर से आ रही है, इसे हम कहेंगे हिपैटिक डक्ट। अभी सेकेंड पर देखने वाले हैं हम गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर बेसिकली क्या है स्टूडेंट्स, तो गॉल ब्लैडर इज नथिंग बट इट इज अ पियर शेप्ड मस्कुलर बैग। ये छोटा सा बैग जैसा मस्कुलर टाइप जैसे पियर शेप का एक बैग है, जिसका काम क्या है इट स्टोर्स एंड कॉन्सेंट्रेट्स, स्टोर करता है कॉन्सेंट्रेट्स करता है बाइल को। सो बाइल को स्टोर एंड कॉन्सेंट्रेट करने वाला कौन है तो गॉल ब्लैडर है। ओके ये जरूरी है इंपॉर्टेंट है। और इसके डक्ट को कहते हैं डक्ट इज नोन एज सिस्टिक डक्ट, क्या कहेंगे सिस्टिक डक्ट। तो ये गॉल ब्लैडर से जो आ रही है इसको कहा जाता है सिस्टिक डक्ट, तो मैं यहीं पे लिख देता हूं ये है सिस्टिक डक्ट। और जब हिपैटिक और सिस्टिक डक्ट एक हो जाती है हिपैटिक डक्ट और दूसरी है सिस्टिक डक्ट, सिस्टिक डक्ट, तो इन दोनों को कहा जाता है कॉमन बाइल डक्ट, वेरी इंपॉर्टेंट, कॉमन बाइल डक्ट को ही कहते हैं सीबीडी, सीबीडी। कॉमन बाइल डक्ट कब बनती है जब लीवर से आने वाली हिपैटिक डक्ट और गॉल ब्लैडर से आने वाली सिस्टिक डक्ट एक साथ आती है तो उसे हम कहते हैं कॉमन बाइल डक्ट मतलब सीबीडी। अभी लास्ट पार्ट आता है पैनक्रियास का। पैनक्रियास देखिए पैनक्रियास जो है ये एक्सोक्राइन भी है और एंडोक्राइन भी है। तो जो एक्सोक्राइन पार्ट है ये सीक्रेट करेगा कुछ एंजाइम्स, तो मतलब ये जूस से सीक्रेट करेगा एंजाइम। और जो एंडोक्राइन पार्ट है ये कुछ हार्मोन सीक्रेट करेगा। ओके कुछ हार्मोन्स रहेंगे, इनमें हार्मोन जैसे कि अलग अलग हार्मोन है, जैसे कि अल्फा है तो अल्फा सेल से जो निकलेगा तो हम देखते हैं कि जो ग्लूकोज को ब्रेक करते हैं वो ऐसे इंसुलिन है, कुछ इंसुलिन को सीक्रेट करेगा, कुछ ग्लूकागॉन भी सीक्रेट करेगा। ठीक है तो इस तरह कुछ एंडोक्राइन पार्ट जो है पैनक्रियास सीक्रेट करते हैं। और जब ये जो सीबीडी है ये सीबीडी पर प्लस पैनक्रियाटिक डक्ट एक साथ आते हैं तो ये दोनों मिलाकर तैयार करते हैं हिपैटो पैनक्रियाटिक डक्ट, हिपैटो पैनक्रियाटिक, हिपैटो पैनक्रियाटिक डक्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये हिपैटो पैनक्रियाटिक डक्ट ये रही, ठीक है यहां से आने वाली हिपैटो एसीबीडी है, एसीबीडी है और ये पैनक्रियाटिक डक्ट है। तो यहां पे जाएंगे तो हिपैटो पैनक्रियाटिक डक्ट फॉर्म करेंगे और इसको गार्ड किया जाता है। ये जो मैंने यहां पे दिखाया है इसको कहा जाता है पोडाई, ठीक है तो स्पिंक्टर ऑफ पोडाई है, स्पिंक्टर ऑफ पोडाई, स्पिंक्टर ऑफ पोडाई ये स्ट्रक्चर है जो यहां से रिगरिटेशन फिर नहीं होने देगा जो ओपन होता है सेकेंड पार्ट ऑफ डिओडेनम में। ओके स्टूडेंट, तो दिस इज अप टू द डाइजेशन में हमने देखा कि कौन सी ग्लैंड्स इन्वॉल्व होती है और इसके बाद एक्चुअल चालू होगा तो वो केमिकल डाइजेशन की कौन सा ऐसा एंजाइम है या कौन से प्रोटीन्स कैसे ब्रेक होते हैं, स्टार्च कैसे ब्रेक होते हैं, कहाँ पे उसका मैक्सिमम एब्सॉर्प्शन होता है, तो ये पार्ट हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके स्टूडेंट्स कीप स्टडी, थैंक यू।